Good morning, students. So now see, we have to learn certain specific terminology or concept. So in which the first specific term is consignment commission. So now see, in our last session we have already seen that consignee will not receive any kind of sharing profit by doing the business of consignee. See, consignee is just an agent of consignee. And what agent will get? Agent will get commission. So now see, there are three kinds of commission. The first commission is called normal commission, or हम इसको बोलेंगे simple commission. तो देखो, नॉर्मल कमीशन है, इट इज कैलक्यूलेटेड ऑन टोटल सेल्स मेड बाय कंसर्न. उसने कैश सेल्स किया है, क्रेडिट सेल किया है, कौन सी सेल्स किया है, यू टू कंसीडर टोटल सेल्स. तो नॉर्मल और सिंपल कमीशन इज कैलक्यूलेटेड चलो अब सेकेंड जो कमीशन है दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट डेल क्रेडिटर कमीशन. तो इन द लास्ट सेशन वी हैव सीन दैट ऑल द रिस्क of consignment lies upon the principal. And who is the principal? Consignee. So, अब suppose consignee क्या try कर रहा है? He will try to achieve the maximum sales जो उसको commission मिलने वाला है. अब इस temptation में कि ज्यादा से ज्यादा sell करे, इसके लिए sometimes what will happen? See, consignee will make credit sales without inquiring into the credit position of the customer. कभी कभी हो जाता है कि कस्टमर की क्रेडिट पोजिशन जाने बिना अगर हम उसको क्रेडिट सेल करते थे तो रिस्क ऑफ बैड डेट्स विल बी नोन. और यहां पर तो सारे रिस्क इसको उठाने, कंसाइनर को उठाने, ठीक है. तो ये रिस्क कंसाइनर पे बढ़ रहा है. अब सी, ये रिस्क अवॉइड करने के लिए कंसाइनर ने पे अ डेल क्रेडिटर कमीशन टू दी कंसाइनर. सी, फर्स्ट ऑफ ऑल डेल क्रेडिटर कमीशन इज पेड ऑन क्रेडिट सेल्स ओनली एंड व्हाई इट इज पेड. सी, व्हेनेवर डेल क्रेडिटर कमीशन इज पेड बाय कंसाइनर टू कंसाइनी, रिस्क ऑफ बैड डेट्स विल बी शिफ्टेड ऑन कंसाइनर. मतलब कि अगर कोई बैड डेट्स हुआ तो इट विल बी बोर्न बाय कंसाइनर व्हेनेवर डेल क्रेडिटर कमीशन इज पेड, ठीक है. तो डू रिमेंबर, अगर आपको सब में डेल क्रेडिटर कमीशन दिया गया है तो कैलकुलेट इट ओनली ऑन क्रेडिट सेल्स. और दूसरा, जब भी डेल क्रेडिटर कमीशन दिया गया है, if there arises a bad debts, then it is to be borne by consignee,
it is calculated on credit sales. So now see what is additional commission. See, certain kind of business, price of the goods is negotiable. मतलब कि वहां पर bargaining होता है. बराबर हम उधर का system शुरू है. मोटू जो है ने जान लोगों. जो वो customer आए, salesman ही प्रमाण है भाव की. If the customer is rich enough, then more price will be quoted to him. This person is not reaching up, then moderate prices will be quoted to him. So, if a customer comes to us, negotiate us, bow down us. But if a ladies in a neighborhood will come to my dad, sales will be a webinar, box of Yamuji. And a lady in a neighborhood will be a box of Yamuji. So, the salesman will be a box of Yamuji. काम को हजार रुपया तो वही क्या ना 800 की बंदूक तो मुंह का यार नहीं होती है लेकिन सेल्समैन ने भी ठीक है काम को हमें 800 के हजार को ऊपर तो बस पकड़ ले 900 रुपया अगर काम बोलता है ऐसा वाला लेडीज नहीं पर ऊपर 900 रुपया मैंने इतने में 300 रुपया घटा है और सेल्समैन ने लेडीज ने मोटो तो ये मिला कि आई बा दे 600 रुपया 800 रुपया की वस्तु ना के 600 रुपया की वस्तु ना मैंने तो ऑलरेडी ने 1200 की का बराबर से तो तुम 300 डिस्काउंट कर रहे हो के नेगोशिएट कर रहे हो तो मतलब तो लॉस बराबर बड़ी आपका मैंने मोड इंपोर्टेंट बट सी ही एडिशनल कमीशन तो सी एडिशनल कमीशन जो काम ले कर बाहर ले जाते हैं व्हाई इट इज पे तो सी हियर One kind of selling price is fixed by Kansai. Kansai was to be a fixed selling price. Ke you have to sell the goods at this price. Now, Kansai ki energy je vadhare price realize kar over and above the fixed selling price. To aap vadhare na sales upar pehle je commission pay karwa ma gaye ho. It is called additional commission. बराबर से तो एडिशनल कमीशन इज टेक ऑन एडिशनल रियलाइजेबल वैल्यू तो सी इट इज कैलकुलेटेड ऑन एडिशनल prefixed price.
બરોબર છે તો સી ધીસ આર એક્સક્યુઝ મી તો ધીસ આર ધી થ્રી ટાઈપ્સ ઓફ કમિશન પે બાય કન્સાઇનર ટુ ધી કન્સાઇનર. ચલો અબ હમને દેખના હે એક નોર્મલ લોસ એન્ડ નોર્મલ લોસ. Types of loss. So see, there are two types of loss. एक loss है normal loss and second type of loss is called abnormal loss. चलो नाउ सी व्हाट इज नॉर्मल लॉस. तो सी व्हेन एवर गुड्स आर सेंट बाय कंसाइनर टू द कंसाइनी इन ट्रांसिट सर्टेन गुड्स इज लाइकली टू बी डिस्ट्रॉयड बाय द नेचुरल कॉजेस. सपोज हमने 500 लीटर केमिकल एक सिटी से दूसरे सिटी से मिली तो कंसाइनर की सेंडिंग 500 लीटर केमिकल तो कंसाइनर डेफिनेटली नॉट गेट 500 लीटर केमिकल क्योंकि ये केमिकल में क्या होगा थोड़ा बहुत इवेपोरेट होगा कंटेनर चेंज होगा उसमें थोड़ा बहुत रह जाएगा. तो इसका मतलब ये जो 2-5 लीटर का लॉस हुआ इट इज अनअवॉइडेबल एंड इट इज ड्यू टू द नेचुरल रीजंस. इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते और नेचुरल रीजन के कारण ये लॉस होना ही होना तो उसको हम कहेंगे नॉर्मल लॉस. सी डायरेक्ट इफेक्ट ऑफ नॉर्मल लॉस इज नॉट गिवन एनीवेयर इन द कंसाइनमेंट अकाउंट. उसकी इनडायरेक्ट इफेक्ट है व्हाइल डूइंग द वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक वी विल गिव द इनडायरेक्ट इफेक्ट ऑफ नॉर्मल लॉस बट डायरेक्ट इफेक्ट कहीं पर भी नहीं है. बराबर है. देखो मैं क्या करूंगा सी फॉर एग्जाम्पल हाउ कैन यू गिव द इनडायरेक्ट इफेक्ट लेट मी एक्सप्लेन यू. सपोज फॉर एग्जाम्पल दैट आई एम ड्रिंकिंग 101 लीटर पेट्रोल फ्रॉम वन प्लेस टू अदर प्लेस और इसका प्राइस सपोज मैंने दे दिया है 10,100 rupees. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल 1 लीटर पेट्रोल इज इवापोरेटेड इन ट्रांसिट. ऑब्वियस है पेट्रोल है तो जैसे हीट लगेगी क्या होगा इवापोरेट होगा. ठीक है. बाष्पीभवन के लिए उड़ी है इवापोरेशन मींस व्हाट. तो ड्यू टू द नेचुरल कॉजेस सम लॉसेस अवॉइड अनअवॉइडेबल. तो नाउ सपोज कि इसमें से 1 लीटर पेट्रोल इवापोरेट हो तो इसे हम क्या कहेंगे नॉर्मल लॉस कहेंगे. इसका मतलब नाउ सी व्हाट आई विल थिंक दैट माय कॉस्ट ऑफ 10,100 इज फॉर 100 लीटर. ठीक है. इनडायरेक्टली व्हाट वी विल थिंक कि भैया 10,100 rupees की जो कॉस्ट है इज फॉर 100 लीटर इंस्टेड ऑफ 101 लीटर. तो हमारी ओवरऑल टोटल कॉस्ट फॉर इंडिया होगी 1 लीटर. तो इन दिस वे इनडायरेक्ट इफेक्ट ऑफ नॉर्मल लॉस विल बी गिवन बट डायरेक्ट इफेक्ट विल नॉट बी गिवन एनी. तो इसकी कोई भी डायरेक्ट इफेक्ट जो है वो नहीं दी जाएगी. चलो नॉर्मल लॉस तो लॉस विच इज
inevitable.
it can happen. Either during transit or after receiving goods. Chalo, suppose abnormal loss happened or occurred during transit. Suppose transit mein aata hua to main aise time karta hai. So see, most of तो से कस्टमर पेड द कॉस्ट ऑफ गुड्स लॉस, ठीक है, मतलब परचेस प्राइस. चलो अब इसमें कंजाइनर ने जो एक्सपेंस किया उसकी प्रपोर्शनल अमाउंट एड कर. प्रपोर्शनल मीन्स व्हाट? प्रमाण. फॉर एग्जाम्पल कंजाइनर and in that matter he had paid 10,000 rupees as an expense. Now you have to apply for those people, for example 50 liter. So you have simple 3 years in the divide. You have 1,000 liter for expense 10,000. So 50 liter for expense, so you will get proportionate sale. Okay? So this way proportionate expense of consignment is to be added. So we will get gross cost of goods lost. अब इंश्योरेंस कंपनी ने जो भी क्लेम एडमिट किया है, ठीक है, कंपनी के लोग क्या करते हैं, व्हेनेवर वी सेल द गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर वी टेक एन इंश्योरेंस. तो यू विल बी गिवन द अमाउंट ऑफ इंश्योरेंस क्लेम एक्सेप्टेड बाय इंश्योरेंस कंपनी. तो जो भी इंश्योरेंस क्लेम एक्सेप्ट हुआ है उसको यहां से डिडक्ट करो. तो माइनस इंश्योरेंस claim accepted. So you will get the net amount of abnormal loss. So up abnormal loss इन भी बोला, मतलब कंसाइन ने गुड्स रिसीव कर लिया, उसके बाद में अगर लॉस हुआ तो उसकी कॉस्ट कैसे फाइंड करनी? तो देखो, अगर गुड्स ट्रांजिट में लॉस हुए तो वी हैव टेकन प्रोपोर्शनल शेयर ऑफ कंसाइन में होगी. अगर गोडाउन में कुछ लॉस हुआ है तो उसमें कंसाइन ने जो नॉन सेलिंग उसका भी प्रपोर्शनल शेयर एड होगा, ठीक है.
So you have to take cost of goods plus proportionate expense of consignment plus proportionate non-selling expense of consignment. So you will get the cost of goods lost. Usme se insurance claim minus kar do. So you will get abnormal loss. ठीक है, ये goods are destroyed during storage by consignment. सेलिंग और नॉन सेलिंग एक्सपेंस में डिस्टिंग्विश करना जरूरी है. देखो, कंसाइनमेंट में कोई कमीशन पे, कंसाइनमेंट में कोई कमीशन पे किया, कोई एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस किया, तो दीज आर सेलिंग एक्सपेंस. और उसके सिवा के जो एक्सपेंस है, दीज आर कॉल्ड नॉन सेलिंग. मतलब गुड्स को स्टोर करने के लिए, गुड्स को प्रॉपर कंडीशन में मेंटेन करने के लिए जो भी एक्सपेंसेस होता है, दीज आर कॉल्ड नॉन सेलिंग एक्सपेंस. चलो, तो गोडाउन में कैसे फाइंड करना है? तो कॉस्ट ऑफ गुड्स लॉस्ट, चलो, प्लस proportionate expense of consignor. Write it down.